कानों में अगर आपको आवाज आती है या साथ में आपको चक्कर आने जैसी समस्या होती है, उसके लिए मैं आपको पॉइंट बताती हूँ कहाँ पे हमारा लोकेशन है। सबसे पहले हमारा ब्रिज के ऊपर यहाँ पे इस हिस्से पे यहाँ पे आपने प्रेस करना है और साथ में थंब के ऊपर यहाँ पे इधर ये लाइन मैंने जो की है यहाँ पे, और सेम इसी तरीके से यहाँ पे इस अंगूठे में दोनों को ऐसे 2-2 मिनट के लिए दिन में 4 से 5 बार प्रेस करना। धीरे धीरे करके जो आपकी चक्कर आने से रिलेटेड समस्या या फिर कानों में आवाज आती है वो ठीक हो जाएगी। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।